हे गाइस, दिस इज सिद्धार्थ एंड यू वाचिंग सिट टेक्नोलॉजी। गाइस, आज सिट टेक्नोलॉजी चैनल पे वीडियो जो है 2 महीने में 3 महीने हो गए, 3 महीने में आ रही है। तो 3 महीने में वीडियो डाल रहा हूँ। हमने आज मंगवाया है अमेज़ोन से अपना पार्सल। अमेज़ोन से मंगवाया हमने अपना पार्सल। तो इसमें मैंने अपना नया फ़ोन मंगवाया है। वैसे तो कहने को नया है वैसे, लेकिन पुराना है। तो हमें ऑफ़र में मिला था, काफ़ी सस्ता पड़ गया था तो हमारा ये। तो इस वजह से मेरे को सस्ता पड़ गया था, तो इस वजह से मैंने मंगवा लिया। तो इससे आपके सामने हम खोलते हैं। ये पार्सल आया अमेज़ोन से। इसका नाम है Realme 2 Pro। काफ़ी अपने टाइम पे चला था, और अब थोड़ा सा 3 Pro आ गया, तो इस वजह से सही नहीं रहा। तो अब खोलते हैं आपके सामने इसको, अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं इसकी। देखते हैं क्या है इसमें कुछ खास, क्या है इसके नई फीचर्स, नए क्या, बाकी आप देख ही चुके होंगे। तो हमें काफ़ी सस्ता पड़ा। ये है गाइस, इस तरह का कुछ डिब्बा आया है। तो इस चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं अनबॉक्सिंग की वीडियो। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। डब्बा खोल लेते हैं। Realme 2 Pro मंगवाया है अमेज़ोन से। देखते हैं कैसा है। ऐसा तो पुराना हो चुका है, 6 महीने फ़ोन। नया था तभी ऑफ़र में भी नहीं था। वैसे अपनी रेंज में ये काफ़ी सस्ता फ़ोन, अच्छा फ़ोन है। अपने आप काफ़ी प्रोवाइड करा है। 4.5 स्टार से अमेज़ोन पे मिले हुए हैं। तो भाई ये रहा हमारे सामने, आप देख सकते हैं Realme 2 Pro का फ़ोन। तो इसे आप देख सकते हैं जैसा 2 Pro ब्लू ओशन में मंगवाया गया, इस ब्लू कलर में है। 4 GB रैम और 64 GB की इसमें वो है। खोल लेते हैं, चलिए जरा खोल लेते हैं इसका जल्दी से, स्केल से देखते हैं अंदर से फ़ोन कैसा निकलता है। वैसे मेरी सजेशन गाइस यही है कि आप ये फ़ोन ले सकते हैं। अब तो 3 Pro लीजिए। अगर ये अमेज़ोन वाले पर ऑफ़र में नहीं था, फ्लिपकार्ट पे ऑफ़र में HDFC का कार्ड चल रहा था, तो या ICICI की कार्ड से जो है हमें सस्ता पड़ गया। अब HDFC का कार्ड कहाँ से लाते। खुल गया है इस फ़ोन, देखते हैं कैसा निकलता है फ़ोन। ये फ़ोन निकलने जा रहा है। ये Realme की पैकिंग में कुछ पेपर वर्क है और केस दिया है फ़ोन के साथ में। तो ये कुछ पेपर वर्क है, इसे पढ़कर आप थोड़ा बहुत देख सकते हैं। वैसे ज़रूरत तो रहती नहीं है, इतना मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, सभी जानते हैं सब कुछ। ये इसके साथ केस आया है, और ये हमारे पास रखा हुआ है मोबाइल Realme का। वाह, मोबाइल तो देखा था, अच्छा था, काफ़ी अच्छा मोबाइल है वैसे। ये देख सकते हैं आप, ब्लू कलर में है। चलिए तो मोबाइल को भी साइड में रख लेते हैं। अंदर देखते हैं क्या क्या निकला है। अंदर इसके चार्जर है। ये चार्जर आपको देख सकते हैं, नॉर्मल चार्जर है वैसे, 5 वॉट का। ये सुपर चार्जिंग को सपोर्ट नहीं करता गाइस, नॉर्मल चार्जर निकला है। ये USB टाइप सी नहीं है, माइक्रो USB है। तो जिस हिसाब की इसकी रेंज है उस हिसाब से माइक्रो USB सही है। वैसे सैमसंग का M सीरीज़ में काफ़ी सही प्रोवाइड कर रहा है, मैं कहना चाहूँगा। बट हाँ ठीक है, बस बाकी तो डब्बा खाली है। अब गाइस देखते हैं फ़ोन को रिबूट करके क्या है फ़ोन का। फ़ोन का लुक तो आप देख ही चुके हैं गाइस, देख सकते हैं आप। तो अच्छा, काफ़ी प्रीमियम फील आ रहा है पीछे से गाइस, काफ़ी अच्छा है। आई होप इसमें बैटरी हो, बूट हो जाए। तो आप देख सकते हैं गाइस, ये खुल गया फ़ोन हमारा। देखते हैं, खुलने में टाइम ले रहा है गाइस। इसका कैमरा वगैरह गाइस काफ़ी अच्छा था, तो मुझे अच्छा लगा। सैमसंग J8 में पहले यूज़ कर रहा था, तो उसके हिसाब से मुझे इसका कैमरा भी अच्छा लगा। इस पर प्रोटेक्शन भी हमें दी गई है वैसे, तो ये कंटिन्यू कर लेता हूँ। इसके हिसाब से मुझे अच्छा लगा इसका कैमरा वगैरह, और इसकी परफॉर्मेंस भी अच्छी है, बेस्ट है। तो आप ले सकते हैं वैसे इसको। वैसे अब आप 3 Pro ही लेंगे, 3 Pro को ही सजेस्ट करूँगा मैं खुद, क्योंकि ये अमेज़ॉन पर ऑफर में था, इस वजह से मुझे ये लेना पड़ा। तो भाई सब सेट एज अ न्यू Realme, 5 सेकंड में ये खुल चुका है गाइस हमारा फ़ोन। ये आप जैसे देख पा रहे हैं, खुल चुका है फ़ोन। अब गाइस देख लेते हैं इसका कैमरा वगैरह कैसा है। तो कैमरे की गाइस परफॉर्मेंस आप देख पा रहे होंगे वैसे, जैसा कि कैमरा काफ़ी सही आ रहा है, पिक वगैरह काफ़ी सही है कैमरे की, आप देख ही सकते हैं। डिटेलिंग दिखा देता हूँ मैं आपको कैमरे की, वैसे देख लेंगे।
ये गाइस मैं पिक लेने जा रहा हूँ। काफ़ी अच्छी डिटेलिंग आ रही है कैमरे की, परफॉर्मेंस काफ़ी सही है गाइस इसकी वजह से। देखिए आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी आप पढ़ सकते हैं, पिक्सल्स काफ़ी सही हैं। तो ठीक है गाइस, आज की इस वीडियो में इतना ही है। वैसे तो ये पुराना फ़ोन है, तो इसमें दिखाऊंगा आपको पबजी वगैरह गेमिंग रिव्यू भी दूँगा। अगर आपको वीडियो सही लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके गाइस, टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।